नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे हरियाली गोट फार्म में। ये मेरी पहली वीडियो जिसमें मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये हमारी बकरियाँ ग्रेजिंग पे जा रही हैं चराई के लिए। इसमें हमारे पास 13 मदर गोट हैं, 16 बच्चे हैं, 2 ब्रीडर हैं और 2 बड़ी पठियाँ।